आप सभी दोस्तों को मेरे इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयरिंग चैनल दीप मल्टीटेक में स्वागत है। दोस्तों आज मैं सीआरटी टीवी का और एक प्रॉब्लम पर एक छोटा सा रिपेयरिंग वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों बहुत सारे टीवी में ये प्रॉब्लम इस बारिश के मौसम में बहुत ज़्यादा देखे जाते हैं। ऐसे तो ये टीवी चालू है, आप लोग देख पा रहे हैं, लेकिन एवी मोड में इसका पिक्चर और साउंड नहीं आते हैं। ऐसे तो ये प्रॉब्लम एकदम कॉमन प्रॉब्लम है, लेकिन जिस दोस्तों को पता नहीं है उसके लिए वीडियो है। ये वीडियोकॉन कंपनी का 15 इंच टीवी है। शायद इसमें बिजली गिरने के कारण से ये प्रॉब्लम आए हैं। अब दोस्तों ये प्रॉब्लम कहाँ से होते हैं और कैसे इसे ठीक किए जाते हैं, इसे जानने के लिए मेरे चैनल दीप मल्टीटेक के साथ रह के अंत तक वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों वीडियो को देखते देखते वीडियो के लिए जरूर एक लाइक और एक अच्छा सा कमेंट कर देना। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं, मैंने इस टीवी को एवी मोड में रखा है। इसका सिग्नल भी दे दिए हैं, लेकिन इसमें कोई भी पिक्चर और साउंड नहीं आ रहे हैं। इसमें पिक्चर आने के बाद ही साउंड आएगा। दोस्तों मैंने इसका बैक कवर को खोल दिए हैं। यह है इस टीवी के सर्किट बोर्ड। दोस्तों इस एवी सॉकेट के द्वारा यहाँ से ऑडियो वीडियो सिग्नल इसके जो मेन आईसी है उसमें भेजे जाते हैं। इसे माइक्रो प्रोसेसर या वन चिप या माइक्रो कंट्रोलर भी बोला जाता है। ये आईसी उस ऑडियो वीडियो सिग्नल को ऑडियो और वीडियो सेक्शन में भेजते हैं। दोस्तों ये आईसी का नंबर देखिए, ये आईसी TDA 9370 कोड का है। इस आईसी का नंबर आपके स्क्रीन में भी देख पा रहे हैं। अब चलिए दोस्तों इस सर्किट बोर्ड में वीडियो सिग्नल कहां से कैसे इसका कौन सा पिन में आते हैं वो देखते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो कनेक्टर दिखाई दे रहे हैं वो साइड वाला जो एवी सॉकेट है उसका कनेक्टर है। ऑडियो वीडियो सिग्नल इनपुट लाइन सीधे आईसी से इस सॉकेट में आते हैं और ये साइड वाला ऑडियो वीडियो सॉकेट के अंदर स्विच होते हैं। अगर इस सॉकेट के अंदर ठीक तरह से स्विचिंग नहीं हुआ तो यहाँ से भी ऑडियो वीडियो सिग्नल मिस हो सकते हैं। यहाँ से ठीक तरह से कनेक्ट होने के बाद आपका मेन पीसीबी में जो ऑडियो वीडियो सॉकेट लगा हुआ रहते हैं उसके साथ ऑडियो वीडियो इनपुट लाइन कनेक्ट होते हैं। शायद आपने इस टाइप के बोर्ड में फॉलो किए होंगे। इसके एवी सॉकेट के कनेक्टर को यहाँ से निकालने के बाद पीसीबी के मेन सॉकेट में एवी सिग्नल देने के बाद भी ऑडियो वीडियो सिग्नल नहीं आते। वो साइड वाला सॉकेट का स्विच ऑन होने के बाद इसका मेन एवी सॉकेट से इनपुट लाइन कनेक्ट होते हैं। इस कनेक्टर का 1 नंबर पिन जो है वो आईसी के वीडियो सिग्नल इनपुट लाइन है। ये सीधे कहाँ पर जाते हैं देखिए। यहाँ पर आ रही है, देखिए यहाँ पे एक रेजिस्टेंस और एक 3.3 वोल्ट के जीनार ग्राउंड के साथ जुड़े हुए हैं। आईसी के वीडियो सिग्नल इनपुट लाइन प्रोटेक्शन के लिए जीनार डायोड को दिए जाते हैं। अब चलिए इस जीनार डायोड को टेस्ट करके देखते हैं। ये देखिए ये पूरी तरह से शॉर्ट हो गए हैं। हो सकता है प्रोटेक्शन के वजह से आईसी सही सलामत हो। अब चलिए इसे एक बार चालू करके वीडियो सिग्नल दे के देखते हैं पिक्चर आ रहा है कि नहीं। ये देखिए मैंने इसको एवी मूट कर दिए हैं, लेकिन इसमें कोई पिक्चर वगैरह नहीं आ रहे हैं। दोस्तों आप अगर मेरे चैनल में नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल दीप मल्टीटेक को जरूर सब्सक्राइब करके रखना। ऐसे भी मेरे चैनल में इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ों के ऊपर बहुत सारे रिपेयरिंग वीडियो है। सब्सक्राइब करने से और भी नए नए वीडियो आपको मिलेगा। दोस्तों इस आईसी में 64 पिन होते हैं और इसका 42 नंबर पिन वीडियो इनपुट सिग्नल पिन है। उसमें वोल्टेज देखिए, यहाँ पर देखिए 6.32 वोल्ट दिखा रहा है। एक्चुअली यहाँ पर 3 वोल्ट के करीब रहना चाहिए। यहाँ पर एक कैपेसिटर है, वीडियो सिग्नल इस कैपेसिटर से होकर 42 नंबर पिन पे जाते हैं। दोस्तों इसका माइक्रो कंट्रोलर आईसी खराब है,
अब इसका एक ही इलाज है, इसे चेंज करना है। मैंने इस आईसी को यहाँ से निकाल लिए हैं। दोस्तों मेरे पास एक सांसू टीवी का आईसी है। इसका नंबर है TDA9370PS by N3 by A by 1830। इस आईसी को मैं एक आईसी बेस के अंदर दे के फिर यहाँ पर बिठाऊंगा, क्योंकि अगर इस आईसी में कोई भी प्रॉब्लम रहे तो इसका झाल फिर से नहीं खोलना पड़ेगा और बहुत ही आसानी से इसका आईसी को चेंज किया जा सकते हैं। दोस्तों मेरे चैनल में आपको इस टाइप का CRT टीवी और LCD LED टीवी के ऊपर और भी इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत सारे चीज़ों के ऊपर बहुत सारे वीडियो मिलेगा। आप मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन के नीचे वीडियो ऑप्शन पर जाकर वो सब वीडियो देख सकते हैं। और आप अगर चाहे तो मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरे चैनल के लिंक दिए हुए हैं, आप वहां से कॉपी करके अपने दोस्तों में भी मेरे चैनल का लिंक शेयर कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर आईसी को बिठा दिए हैं। अब चलिए इसे सप्लाई देके देखते हैं। दोस्तों आप जब भी वीडियोकॉन आकाई और सांसू टीवी में माइक्रो कंट्रोलर चेंज करेंगे, उसके साथ साथ आपको मेमोरी आईसी भी चेंज करना है। मैंने यहाँ पर चेंज कर दिए हैं। अब चलिए इसे चालू करके देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसमें पिक्चर और साउंड दोनों ही आ रहे हैं। दोस्तों मेरे चैनल में वीडियो देखने के लिए आप सभी व्यूअर्स को मेरे चैनल दीप मल्टीटेक के तरफ से फिर से थैंक यू, धन्यवाद। फिर मिलेंगे मेरे चैनल पर नेक्स्ट वीडियो में।